लंबू अपनी चारों लुगाइयों के साथ बंटा को देखता है जहां बंटा बिरयानी खा रहा था। तभी लंबू अपनी चंपा को बंटा को पटाने को भेजता है, जहां ये चंपा जाती है और बंटा को फूल दिखाकर उसे एक किस भी करती है। लेकिन ये बंटा तो चंपा को भाव ही नहीं देता है, जिससे चंपा थक हार कर चली जाती है, जिससे लंबू को बहुत गुस्सा आता है। तभी लंबू चमेली को भेजता है जो भी जाती है और ये तो अपने जेब में से हीरे की माला निकालकर बंटा को अपने पास बुलाती है और ये बंटा भी थोड़ी ही दूर आता है, लेकिन फिर बिरयानी को देखकर वापस चला जाता है, जिससे ये चमेली भी थक हार कर भाग जाती है, जिससे लंबू को फिर से गुस्सा बहुत आता है। तभी इस बार लंबू इस छमिया को भेजता है जो तो बंटा से अपना नंबर देने को कहती है और एक किस भी करती है, लेकिन ये बंटा इसे भी फाइनली रिजेक्ट कर देता है, जिससे तो लंबू आग बबूला हो जाता है। तभी ये दोनों एक प्लान बनाते हैं, जिससे फाइनली ये दोनों बिरयानी खा पाते हैं। उस प्लान को जानने से पहले प्लीज वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो ये दोनों बंटा को